वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं रश्मि आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो अगेन मैं न्यू वीडियो चैलेंज लेके आ गई हूँ आप लोगों के लिए। और आज का चैलेंज है पेप्सी। ये 1 लीटर से ज़्यादा है और आप देख सकते हैं 1.25 लीटर की ये बॉटल है और मैं इसे पीऊँगी। और वो चैलेंज तो देखती हूँ मैं इस टास्क को कंप्लीट कर पाती हूँ कि नहीं। तो प्लीज़ बने रहिए मेरे वीडियो में और इसके बिल्कुल भी मत कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टास्क एंड आज का चैलेंज वीडियो। तो आप ये देख सकते इतनी बड़ी बॉटल है, इसमें सलमान खान बने हुए हैं। और ये देखिए, ये दिख रहा होगा, उल्टा दिख रहा होगा, 1.25 लीटर। ठीक है, तो स्टार्ट करती हूँ आज का। पता नहीं क्योंकि थोड़ी ठंडी है और ये बिल्कुल पैक है। मैं शिट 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 एयर बन गई थी इस पर। आप लोगों को पता है मुझे ड्रिंक वगैरह पसंद नहीं है, सॉफ्ट ड्रिंक है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। देखती हूँ कि मुझे डकार आती कि नहीं आती। टेस्ट तो बड़ा ठीक ही है। यही है कि मुझे ख़त्म करना है 1 लीटर, बट उससे ज़्यादा है। अब देखती हूँ अगर मैं उतना भी ख़त्म कर पाई तो बहुत अच्छी बात है। अजीब सा, मतलब जो अंदर का जो तालू होता है ना, मुंह अजीब सा होने लगता है। पेट मेरा भरना अभी से स्टार्ट हो गया है। बॉटल मुझे काफ़ी बड़ी लग रही है, इसको मैं निकाल देती हूँ लेवल, क्योंकि आपको पता चलेगा कि मैं कितना ख़त्म कर पा रही हूँ। इतने ही, क्योंकि मैंने खाना भी खा लिया ढेर सारा। वही तो कैपेसिटी।
कभी ना नुकसान करेगा। हाँ अच्छा ऑपरेशन में क्या डॉक्टर और कितनी बची है? नकार तो नहीं, पेट अजीब सा होने लगा, एकदम टाइट सा होने लगा। कितनी बची है अभी ले सकती, इतनी ख़त्म कर दी मैंने। और इसको पीने से अभी तक तो मुझे डकार नहीं आई है, बट मेरा पेट बहुत ज़्यादा हैवी है, उसमें ऐसा लग रहा है कि कुछ बबल्स टाइप की अंदर से बल्स टाइप का बन रहा है। इसकी क्वांटिटी अभी इतनी है, थोड़ा टाइम नहीं लेके पीऊँगी। एक्चुअली मैंने खाना भी खाया था ना, तो मुझे ना बहुत अजीब सा लगा। रियल वीडियो है, देख लीजिए, मैं बना रही हूँ। आपको पूरा ना मालूम दीदी बाहर बचा है। इतना और बचा हुआ है। मतलब ये बहुत हैवी लग रही है और ऐसा लग रहा है पेट एकदम उसने बांध दिया। और
बहुत मतलब यहाँ तक ऐसा लग रहा है उल्टी आएगी, पर जैसे डकार आनी चाहिए बिल्कुल भी नहीं आ रही। मैंने बल्कि स्प्राइट पिया था पहले, तो वो छोटी सी बॉटल थी, मतलब बहुत छोटी सी, उसमें थोड़ा इसमें ऐसा लग रहा है पेट को बांध दिया है। और जैसे इनो वगैरह पी लेते ना, पेट में गुड़गुड़ी टाइप की, उस टाइप की हो रही है मुझे। फ्रेंड ये देखिए, इतनी तो ख़त्म हो गई है, इतनी बस के बाहर है। उस बार क्या हुआ था कि मैंने वो ड्रिंक स्प्राइट पी, उसके 10 मिनट बाद में मुझे डकारे और डेट आना स्टार्ट हुई। अभी ये ख़त्म हो रही है, बट अभी तक मुझे बिल्कुल भी नहीं आई, क्योंकि मेरा पेट का यहाँ से जो हिस्सा होता है ना, ये यहाँ से वो ऐसा लग रहा है पेट में गुड़गुड़ आवाज़ें आ रही है। गॉड फ्रेंड, यहाँ तक आके ना अजीब सा गुड़गुड़ा के पेट में, मेरा पेट बहुत ज़्यादा बहुत हैवी हो रहा है, बहुत अजीब सा लग रहा है ये। सॉरी फ्रेंड्स, जो अभी आया ना बहुत उल्टी जैसा मुंह से निकल रही है, इतनी छूट गई है, मैं इतनी नहीं पी सकती। तो बहुत टफ चैलेंज था, क्योंकि छोटी बोतल तो आप पी सकते हो, बट जो 1 लीटर की पानी आप पी सकते हो, बट ये जो सॉफ्ट ड्रिंक आती हैं ये थोड़ी सी बहुत हैवी होती है, जो आपका पेट को ना बांध देती है, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ों से मिली रहती है ना। क्योंकि मेरा पेट ना बहुत ज़्यादा अजीब सा हो गया, एकदम टाइट सा नहीं हो जाता, एकदम मरोड़, और कुछ देर बाद ऐसी हालत हो जाती है कि बिल्कुल जो अभी मेरी हो रही है। इस वीडियो को मैं यहीं एंड करूँगी, और आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ फ्रेंड इस वीडियो को सपोर्ट कीजिए। मेरी दाग में चढ़ नहीं गई उस टाइप से लग रहा है, और प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, और ऐसे ही आप लोग की वीडियो लेके आती रहूँगी। तो थैंक यू सो मच, क्योंकि अभी मुझसे बिल्कुल बोलते नहीं बन रहा कि मैं क्या बोलूँ, क्योंकि जो ड्रिंक है ना वो मेरे यहाँ चढ़ चुकी है, यहाँ चढ़ती है, बहुत अजीब सा लगने लगता है। तो सॉरी फ्रेंड्स, मैं इतनी ख़त्म नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि ये बात अपनी 1 लीटर की हुई थी, तो ये रिक्वेस्टेड वीडियो था, और मैंने कोशिश की है कि आपकी रिक्वेस्ट मैं पूरी कर पाऊँ, बट मैंने की, और इतनी मुझसे बिल्कुल भी नहीं पी जा रही है। अरे ये इतनी बड़ी बॉटल है, और
थैंक यू सो मच फ्रेंड, आप लोग मुझे इतना प्यार देते हैं और ऐसे ही आप लोग का प्यार मुझे मिलता रहे। थैंक यू सो मच एंड लव यू। टेक केयर, फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। और बच्चों से बस यही कहूँगी कि प्लीज़ बच्चों ये सब चीज़ें ना ट्राई मत करना। जो मैं टास्क करती हूँ, जो मैं चैलेंज वीडियो करती हूँ, वो मैं करती हूँ, मैं अपनी सेफ्टी से करती हूँ। जहाँ मुझे लगता है कि इनफ इज़ इनफ, अब नहीं कर सकती स्टॉप, तो मैं वहाँ स्टॉप कर देती हूँ। जैसे मेरी कैपेसिटी इतनी ही थी, मैं इतनी थी, इसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा से भी और ज़्यादा हो गया तो मुझे उल्टी जैसा हो गया, तो मैं इसको यहीं स्टॉप कर देती हूँ। तो वही कहूँगी क्योंकि बच्चे थोड़े नासमझ होते हैं, वो जो चीज़ अपन करते हैं वो देख के करते हैं। तो उसके लिए प्लीज़ मैं एडवाइस करूँगी कि प्लीज़ बच्चों मत ऐसी कोई भी चीज़ मत करना जो आपके लिए हार्मफुल हो। आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए, मज़े कीजिए और बस। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड लव यू। और प्लीज़ कमेंट कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। ओके बाय।